हेलो, नमस्ते, स्वागत है आप सबका सुनैना की स्वादिष्ट रसोई में। आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसा रेमेडी जो कि सर्दी, खांसी, ड्राई खांसी, बुखार, सर दर्द, बदन दर्द सब में फ़ायदेमंद है। आप हमारे वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। 4 इंच हम अदरक के टुकड़ा लिए हैं। अदरक खाने से ठंड लगने की संभावना कम हो जाती है। ये हमारे खून को साफ करता है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और इसको शहद के साथ खाने से सर्दी, खांसी, जोड़ों के दर्द, सर दर्द में राहत मिलती है। में कोल्ड कफ जो हो जाता है, ड्राई खांसी जो हो जाती है, उसमें राहत मिलती है। तो ये हम अदरक लिए हैं, एक खलबट्टा ले रहे हैं। इसी में हम सारी चीज़ों को कूट लेंगे बारीक। अदरक को शहद के साथ खाने से गले की खराश में राहत मिलती है। 8-10 लौंग लिए हैं जो कि हमारे स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों में आराम देता है। लौंग में भरपूर मात्रा में विटामिन बी और सी पाया जाता है। ये हम काली मिर्च लिए हैं, करीब 10-15 है, जिसमें विटामिन सी और ए पाया जाता है। इससे सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। ये हम तुलसी पत्ता लिए हैं, इसका कहना ही क्या, ये 200 से अधिक बीमारियों में फायदेमंद है। फ्लू, डेंगू, बुखार, सर्दी, जुकाम, सर दर्द, जोड़ों का दर्द में बहुत ही कारगर और फायदेमंद है। इसको हम ले रहे हैं। ये हम गुड़ लिए हैं, गुड़ में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है। गुड़ को अदरक, लौंग, काली मिर्च, तुलसी सबके साथ मिला के खाने से सर्दी, खांसी, जुकाम, श्वास संबंधी बीमारी और सर दर्द, जोड़ों का दर्द, हल्का फीवर सब में आराम मिलता है। इस सबको हम बारीक खलबट्टे में कूट लेते हैं। गुड़ को कूटना नहीं है। कूटने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे वो हम बताते हैं। ये हम बारीक कूट लिए हैं खलबट्टे में, इसको निकाल लेते हैं। देखिए, हमको एकदम पेस्ट नहीं बनाना है, मोटा सा कूट लेना है। अब चलिए नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। इतना ही मोटा चाहिए। गैस ऑन करके एक हम कढ़ाई रख दिए हैं। इस कढ़ाई में हम 2 चम्मच बड़े चम्मच से घी डालेंगे, देसी घी। अगर गाय का घी हो तो ज़्यादा फायदेमंद है। भैंस का भरसक कोशिश कीजिएगा कि भैंस का घी नहीं रहे। और इसमें सारे मिश्रण को हम जो कूट के रखे हैं, लौंग, काली मिर्च, अदरक, तुलसी, ये सबको हम इसमें डाल के पकाएंगे। बदलते मौसम का जो भी सर्दी, खांसी, बुखार, बदन दर्द, सर दर्द रहता है, उससे 4-5 दिन के सेवन से ठीक हो जाता है। और कितना हो ड्राई खांसी हो और 1 सप्ताह इसको सुबह आप खा लिए, उसके बाद से ठीक हो जाएगा। सारा कफ ढीला होके निकलने लगेगा। ड्राई से ड्राई खांसी ठीक हो जाएगा। और खांसी की वजह से जो सर में दर्द, चेस्ट में पेन होता है, वो सब ठीक हो जाएगा। और टेस्टी इतना लगता है कि जिसको खांसी नहीं है वो भी खाना पसंद करता है। तो आप अपने दिनचर्या में इसको ज़रूर शामिल कीजिएगा। साइड इफ़ेक्ट कुछ भी नहीं है और फ़ायदे अनेक हैं। ये फ्राई कर लिए हैं इसको, और हम इसमें 1 कटोरी पानी डालेंगे। और जो गुड़ लिए हैं उसको डालेंगे। इसको हम पकाएंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम और हाई के बीच में रखे हैं। ये 1 आदमी के लिए काढ़ा बन रहा है। आपको जितने लोगों के लिए बनाना होगा उसी हिसाब से मेजरमेंट कीजिएगा। ये 1 आदमी के लिए बन रहा है। उतना ही टेस्टी है और उतना ही फायदेमंद है। 5 मिनट में बन के तैयार हो जाता है। बन के तैयार हो गया। देखिए, सारे मिश्रण को, जो भी मिश्रण है, अदरक, तुलसी पत्ता, ये सबके साथ ही काढ़ा को पीना है और खाना है।
कुछ भी इसमें से छोड़ने वाला नहीं है, ना इसको छानना है। हम कप में सर्व करके दिखाते हैं। काढ़ा बन के तैयार है। आप भी बनाइए, अपने परिवार को पिलाइए, अपने पीजिए। नेक्स्ट रेसिपी तक हैप्पी कुकिंग।